एक लोटा जल और धतूरे का फल। विश्व में कोई देवता नहीं जो खाता धतूरे का फल। कोई देवता लेगा अकौड़ा का फूल। उन्होंने चुनकर के ऐसी सेवाएं ली कि किसी को कोई तकलीफ है न पड़े। जंगल में कहीं भी चले जाओ, बिल्वपत्र ले लो, धतूरे का फल ले लो, कौड़े का फूल ले लो, सबसे ज्यादा प्रिय चीजें हैं ये। और एक लोटा जल चढ़ा दो, प्रणाम कर लो, इतने में खुश हैं भगवान शंकर।